बसमिल मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खरीज से होंगे मेरा नाम है वसीम अहमद जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने ज़िक्र किया था कि नमाज जनाजा के पढ़ने के अजर सवाब तो इस वीडियो में हम शॉर्टली ये सीखने की कोशिश करेंगे कि नमाज जनाजा कैसे पढ़ी जाती है और इसमें कौन सी दुआएँ पढ़ी जाती हैं तो वेरी अनफॉर्चुनेटली हम में से अक्सरियत लोग जो हैं वो इन चीज़ों का ख्याल नहीं रखते और उनको नमाज चनाज़ा का पढ़ने का तरीक़ा भी मालूम नहीं होता और उसमें जो दुआएं पढ़नी होती हैं वो भी याद नहीं होती तो हमें इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना चाहिए इसका बहुत अजर सवाब है ये हम प्रैक्टिकल लाइफ में इसको शामिल करेंगे तो हमें बहुत अजर व मिलेगा जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आप लोगों से बयान किया था कि नबीपा सल वसलम की हदीस है कि जो नमाज जनाजा पढ़ता है उसको एक करात का सवाब मिलता है तो एक उह, एक करात क्या होता है एक ओहद पहाड़ के बराबर अजर स्वाब मिलता है तो स्टार्ट के नमाज जनाजा कैसे पढ़नी है नबी वसल्लम की हदीस है बुखारी शरीफ में कि नमाज जनाजा की चार तकबीरें होती हैं सबसे पहली तकबीर अल्लाह अकबर कहने के बाद हमें सूरह फातिहा और इसके साथ कोई छोटी सी सूरत में के ये पढ़ लेनी चाहिए फिर दूसरी तकबीर अल्लाह अकबर कहने के बाद दरूद इब्राहिमी यानी अल्लाह मसल महम्मद मुकम्मल पढ़ लेना चाहिए फिर तीसरी तकबीर अल्लाह अकबर कहने के बाद अब हमें जो है ये दुआ पढ़नी चाहिए कम अज़ कम एक दुआ पढ़नी चाहिए एक से ज़्यादा दुआ भी पढ़नी चाहिए और जितनी आप ज़्यादा दुआएँ पढ़ेंगे उतना ही अजर स्वाव आपके लिए अल्लाह सुबहान ज़्यादा देंगे तो हमें जो है दुआ जरूर एक بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانساننا اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا व मैन तवफ़ा तन्ना व तवई मन तहरमनाजरा वफ तेखें ये एक मुख्तसर सी दुआ है हमें टाइम निकाल के इसको ज़रूर याद कर लेना चाहिए इसका तर्जमा पढ़ना चाहिए ताकि हमारे जहन में ये चीज़ मुनक़श हो कि हमें अपने जो अजीज़ कारब का जनाजा पढ़ रहे हैं उसके लिए हम क्या दुआ मांग रहे हैं तो इसका बहुत अजर स्वब है और इसको हमें याद करना चाहिए फिर ये दुआ पढ़ने के बाद आप जो है चौथी जो, जो तकबीर है अल्लाह अकबर वो कहने के बाद सलाम आ, आ, कह देंगे आप इसको ज़रूर याद करें और अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा अजर व को शामिल करें क्यों अल्लाह सुबहाना कि जो भी नेक आदमी अपने नेकमार आगे बेचता है हम उसको ज़ाया नहीं करते तो ये अल्लाह ताली की गारंटी है हमें बस खलूस के साथ आगे अपने लिए अजर ववाब भेजना चाहिए ताकि जो हमारी आने वाली ज़िंदगी है उसमें हम इसके समरात और इसके फ़ायद को अल्लाह से हासिल करेंगे तो आप लोग भी मुझे दुआ में याद रखें आप भी अपने अजीज़ों को अरब अपने रिश्तेदारों दोस्तों को ये बताएँ उनको सिखाएँ ताकि आपके लिए भी ये एक अजर ववाब का जरिया बन जाए तो वो विल मीट अनटिल अनदर वीडियो السلام عليكم ورحمه الله وبركاته